तो आज हम लोग खेलने वाले हैं वापस से एवरट्रेन। तो जिन जिनको लग रहा था कि भाई साहब नहीं खेलने वाले हालांकि सोचते हो नंद लच हॉप इन टू दी गेम, लेकिन उससे पहले हम सब नहीं बोलने वाले है कौन सा आइस वाला ना पा रहे हैं तो नहीं ऐसी गेम problem. They are weird. What is that? He's a fire god. Boom. Demolish mode. Engage. Lightning strike. So the second problem that he gives you is that he gives us fire. Okay? He gives us fire. The problem is to attacking you. And he also doesn't get stunned. Yeah.
What the heck? Why can't you defeat me? Let's go with him. Have a different plan. Good. Now, let's go and spawn another one. Bro, this question is freaking hard. Then now use the golden crescent to put it on. Here we go. Boom. Man, my body crumbles. What is this? Father, I burned so hot. Yeah. Here's just a pile of scotch. Burn, man. Bones now. Well done, brother. This battle is over. No, it's not. Please, now be over. I don't know what this power of yours, but you can't sever the ties that bind us. Wizard? This is your ally, the leader of Undead. A black fire. It's sinking into the king bounds. Care. Was that your secret weapon, Maxima? What you reformed? That's impossible. I know I hit him the correct side on. Hey, man. Am I weapon fight for anybody? मैं वापस नहीं लेना ये इसी जगह में तो भेज दें Despite that, हमारी क्या कहते हैं एंडलेस रिजल्ट हमारी जो रिजल्ट वो एंडलेस बन चुकी है वो जब इविल हो चुकी है बट लव अभी भी उसका गया नहीं कहीं कहीं वो वैसे ही रहेगा डिस्पाइट कितने भी फीलिंग छुपा लो तुम लव अपनी फीलिंग दिखा के जाएगा बता नहीं वेल लव हम इसको फिनिश करते हैं फाइनल फाइट चैप्टर एक्शन We're gonna do it as fast as we can, Undead. Man, this is getting dead. Murder me. Damn, I want him to dodge that one. Murder me. Luxious, you're wide open, murder me. You're lying at the team, I can't shoot over here. Shut up. Oh, do not bully the poor man. Luxious, there is something in me. In my opinion, the lake would be a little bit of a laugh. Like, I'm not sure if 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 I'm not s
Say bye bye. Wow, what the fuck? This man is not dying yet. Well, if you don't want to die, then I want you to die. So you have to die. If I want to kill someone, who can stop me? Who dares to stop me? Who dares? Man, I killed him in a gun. Poison power. Poison power. Charge range. भाई बुड्ढा चाचा भी ना मार रहा है यार, उल्टा उन्होंने हमारी कैरेक्टर को बयान बजा दी। टाइम स्ट्राइक है, वी हैव टू गेट दिस। कोई जिंदगी नहीं है और ये गेम ढूंढ कर खाना मैं person guys to guard is a piece. Oh acha ab samjha isme game force mein hai mama apni battalion change karna bhul gaya guys baat lag gayi ye samjho इनसे मैं नहीं हारता, उधर से सामने वाला जो बंदा खेल रहा है वो भी उसमें भी दम रहा है। तुमने मेरे ड्रैगन को जो पीछे कर दिया सबसे ताकि वो जल्दी से वापस अटैक ना कर पाए, क्योंकि उसका अटैक ही खुलाता है जो वन शॉट कर सकता है। उड़ा दो मैं उसकी ग्राउंड था वो बच गया। अब मेरे पास एक टाइम स्ट्राइक है, उड़ाओ यहाँ से। फिनिश। आई थिंक मुझे पता है, एक बंदा जवाब दे सकता है। अरे लोट क्या गॉड ऑफ टाइम वो फ्यूचर दे सकती है तो मुझे बता सकते हो, वैल्यू बता सकती हूँ। वेल लेट्स टेक अ ब्रेक, सच अ रिलीफ टू सी यू। वेल हाँ मिस्टर फिन, इट्स गोइंग
It's good. You made it in time, but many people lost their lives today. Nagi asked to thanks for coming for us. No need to thank us, Beta. It's for Tia and Lady Marsha waiting for us. We had better return with plenty of tales of heroism for them. I have to command you to keep your cheer even in this situation. Nagi's bravery does help, especially with the things the way they are right now. Princess Maxima, I know how you must feel, but I know we should be glad to escape with our lives, and yet I promise to stop the thing that could not exist firstly. Maxima, after a little bit of this. होता है होता होता बेटा इतनी बार तुम पूरी कोशिश कर लेते हो सब को जो तुमसे बस में होता है तुम कर लेते हो उस चीज़ को पाने के लिए उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए बट अगर वो ख़त्म नहीं हो रहा या वो तुमसे अचीव नहीं हो रहा तो या तो लक्ष्य गलत है या तो तुमने ढंग से प्रयास नहीं किया अभी या इन दी एंड तुम्हारी किस्मत में नहीं लिखा हो तुम्हारी किस्मत कुछ और करवाना चाहती तुमसे तुम कुछ और करने की कोशिश कर रहे हो किस्मत मना कर देगी ऑफकोर्स अब अगर एक बंदे की किस्मत में लिखा है कि वो एक जो है अमीर आदमी बनेगा तो वो कितना ही गरीब से गरीब काम कर ले एक दिन वो अमीर बन के रहेगा किस्मत जो चाहती है वो किसी ना किसी तरीके से करवा करेगी अब तुम उसे कुछ भी समझो चाहे उसे तुम समझो फेट किस्मत कहते जिसे या तुम समझो तुम्हारा लक वॉट एवर इट इज We were not strong enough. Next time we will not feel no matter what. Right, a commander must even look forward. Yes, General Marshall. Leave that we must remain with Martin and Lillian and find a safe place for them. Not strong enough? If the crest was in beacon, could I even be in the kingdom of the city? Then do you have a cell? Oh, yeah. To me in the palace there's something that I would really want to see. I can't stop thinking about it. I need to go talk to her again no matter what. Don't be ridiculous, it's way too dangerous, huh? Oh, so you didn't want to start. But really, it's dangerous, you know. I don't think we should do that just yet. Do I get you right? Sorry for that, I said anything. No, it's not. Nothing for a guy. I'm just scared. I can't trust my own power anymore. I may not be able to protect my friends. I always been gung ho before. This is the first time I felt so scared. Marshall, good mother of heart. I heard it. The neighboring country, the Bulgarian Empire, has been mobilizing. There will be no city in rush then. You know guys, आज के देश में मतलब अभी की कंट्रीज में ले लो क्या पुराने टाइम के जो है क्या कहते हैं राजाओं जो होते थे ना वो अपने दुश्मन और अपने मित्र इन दोनों राजाओं की जो होती थी ना देश वहाँ पे चुपचाप जो है ना स्पाइस भेजते थे स्पाइस जासूस ताकि जानकारी मिलती रहे और जासूसों को पूरा ट्रेन कर दिया जाता था ताकि वो उन्हें पकड़ना पाए और कोई पकड़ना चाहे तो फिर वो मर के जाएगा या तो फिर स्पाइस कहीं छुप जाएगा भाग गया पता नहीं लगे लेकिन स्पाइस किसने भेजा और अगर पकड़ लिया फिर भी पूछना चाहे तो खुद को मार लेगा किसी ना किसी तरीके से देश को गद्दारी नहीं देगा लॉयल होते हैं पहले के ज़माने के लोग लॉयल होते थे अभी भी होते हैं बट अब परसेंटेज बहुत लो हो गया अब एक लॉयल बनना हो मैं इतने सारे हाँ नहीं मानता किसी चीज़ इसलिए बहुत सारे लोग ऐसे दूरी रहते हैं मैं भी दूरी रहना Well, not a choice. I like being chased, but let's begin. Let's weigh our options. Marshall, the Red Dragon, I belong to Vidian. I just think Amelia is one thing, but facing the Bargain Empire head on. I think it's better for us to focus on the king for all good. I wonder about that one. Sorry, Rush? How did you know where we are? The Marshall seemed pretty panicked, so I just followed her and here we are. If I may, who are you? Just a local old man who saved the world a few years back. I beg your pardon. As he traveled with my dad, I think I don't know much more than that. Right, like, you should protect the empire, not the ender. Like that, a fallen capital or a not fallen fort, which one is easier to defend?
the fort and met in the and we have the fort and advantage. But the Emperor's advance will make the Ender situation worse. If the knights have to take a bot, it's best to angle the simply fire one first. I hate to admit, but he has a point. I agree with his assessment. We reinforce where the fort is first. We can deal with the Ender after that. मेरे को समझ में नहीं आता रिगलैंड का राजा कौन है. ये सब तो मार्शल है, नाइट्स है, फोर्सेस है, कैप्टन्स है, कमांडर्स हैं. एस्टर भी कमांडर है, उसके पापा भी कमांडर थे. लेकिन रिगलैंड का रूलर कौन है? और रिगलैंड का रूलर से ज़्यादा पावरफुल तो हमारे दो बंदे हैं यहाँ के. नॉर्फिन उनको कोई आराम नहीं देखता. दोनों के पास स्पेशल पावर है, दोनों फेट काट सकते हैं. बीच में मीटी काट देंगे तो बाहर We need as many hands as we can to hold the fortress. Her Highness, is there a wide, sturdy road to the burning near here? We can use the cliff road, the enemy should not expect us from it. Princess, fingers is it? Yes. मुझे वेस्ट कर तू बहुत अच्छा है. उसमें वो दम है जो और किसी कैरेक्टर में दिखता नहीं था. उसका पूरी गॉड ही है, उसकी इकलौती गॉड है. फिर उनको बचा के रखा है. लेकिन ये जो बहुत महंगा पड़ने वाला है, क्योंकि जो वहाँ पे एंडलेस रिजेस दिखा था वो सच होने वाला है. क्योंकि फिल्म जो अभी अच्छा है वो भी जो है एंडलेस फिल्म मिल जाएगा और बैंड बजाएगा ऋषि के साथ, सबको ख़त्म कर देगा. अंडर किंग एम्परर रिगलैंड सब बैंड बजाएगा. रिगलैंड का तो कुछ मौका नहीं है मुझे, लेकिन वो जो है इविल हो जाएगा. थैंक्स रियली इट इज़ किस तरह जाएगा. अरे मैंने बेटा अलविन चेंज नहीं करी थी. विश कैन आई आस्क यू टू कीप एन आई ऑन द सराउंडिंग वाइल मैक्सिमस काउंट. हाँ माई क्यू नॉट फॉर द अवतार ऑफ फ्लेम बट वेरी थैंक्स. विश देयर समथिंग आई वांट टू टॉक टू यू अबाउट इट, दैट्स ओके. आई एम ग्लैड यू फाइनली डिसाइड यू वांट टू टेल मी. हां मुझे बहुत बुरा लगता है जब दो लोग बात कर रहे हो और बीच में से कोई तीसरा कूद जाए. ठीक नहीं. क्योंकि मैं एक टाइम के ही बंदे से बात करता हूँ. हाँ गए चूचू के मुरब्बा आ गए कचरा पट्टी ज्ञान कहता हूँ ला दो बैंक से जाना बैंक से मोस्ट मोस्ट. उसने बेवकूफ में दो दो उन लोगों की जो है अपनी स्पिरिट वेस्ट करा दिया. फिर वो कुछ ना कर पाया, पूरी स्पिरिट ही गई उनकी टीम की. अंदर लगाते गए क्या क्या पहन फाइन ब्रेन ब्रेन पीछे वाले ले जाएंगे. कर रहा हूँ कुछ
अपनी मटेरियल क्लास 3 में एंटर हो चुका हूँ, है ना। अब मैं जो फुल्ली अटैक मोड में और मेरी स्पीड है मतलब प्रायोरिटी है, बट वो टीम में बहुत है, लेकिन मैं मास्टर का जिंदा उतरा तो मेरी स्किल्स, मेरी टैक्टिक, मेरी स्ट्रैटेजी और मेरी जजिंग स्किल्स के हिसाब से तो मैं मास्टर में रहूँगा, क्या करता मास्टर या अल्ट्रा। अल्ट्रा के नीचे का तो नहीं, और मैं वेटेरियन पे इसी लूँ क्योंकि मैं लजेट रहा कुछ नहीं करता रहता, वो तो मैंने इस सीजन 3 में समझा गया है कुछ करते बारे देखते रहे कुछ में कितना हार्ड से हार्ड बनना होता। अभी तो कुछ खास बनने मिल नहीं रहे, अभी तो लोग जो है ना उस स्टेज पर मिलते हैं जहाँ पर लोग गेम को समझना शुरू करते हैं। इवेंचुअली मैंने बहुत सारे गेम खेले तो मुझे पता हर गेम कैसे काम करता है मुझे। और यहाँ पे दो पात है गई, बट उससे पहले एक बार जो बटालियन सेट करना चाहूँगा क्योंकि ये बटालियन सिर्फ मैंने उस टाइम के लिए रखी थी, अब उसे चेंज करने कर रहा है मैं। बोम बैला सिर्फ वाक वरना बेज नहीं, मैंने पूरा ही बैक कर दिया। तो मैं 7 मार्च ऑफ दी वेड ड्रैगन ये वाला तो अंडर ये वाला अंडर इसी का ही क्योंकि आगे जो फोटोज दिखा मुझे गाइस वो क्या है ना ये यहाँ से चीज की जैसे एकदम तेज चलती है अलग जगह पे जब वो निशाना लग जाता है वो अलग जाता है, इसीलिए मेरा निशाना नहीं टूटता। अलग जोरी रेंज का आता है, अरे यार इन्हें फायर एक्टिवेट कर दिया। ओ भाई साहब बिल्कुल करंट बंदा है इसके बाद नहीं था अब लूडी माला के बाद बंदूक है कि फिर से फायर करेगी तो मैं हीन तो हो ही है और ऊपर से बंदा रेंज में भी था ना, ड्रैगन तो नहीं बनने वाला लगता है, सुपरकार वाला है बनने वाला है। और क्या वन शॉट हो गया मशीनरी एक्टिवेट वॉटर है तुम्हें बहन बजनी मार एक ड्रैगन की बहन बजी, इसीलिए कितनी फायर वाली टीम तुम्हारे खिलाफ होना, वॉटर कैरेक्टर बहुत कहाँ है। अरे वैसा बहन बजाती Oh,
मरा क्यों नहीं? टू भी तो फाइट हो गई। स्ट्रेटजी बेकार थी, तो हमारे को हमारे दो निशाने कौन होने चाहिए? दो निशाने, एक ये सिसार वाली लूडो मालो, एंडलेस लूडो मालो, और दूसरी एंडलेस नहीं है, बट ये तो हमारे निशाना है। मैं संपाल देंगे यहाँ पे। अरे भाई साहब, अपना डिफेंस बढ़ा रहे हैं। गार्डियन के मारो, गार्डियन मारा निशाना भैंस की, डायरेक्ट लूडो मारो क्योंकि अगर लूडो मारो जिंदा बच गए। वो डैमेज पड़ा है अभी तो, बंदूक मार दिया, बंदूक चलाई कोई ब्रेक नहीं पड़ता है। उनको ड्रैगन आ गया है और हमारा ड्रैगन भी जा रहा है। अब तो उसके बाद छोटे छोटे गार्ड्स बचे हैं। ओके ओके, अब रैबिट आती है गाइस, और रैबिट हमने स्लीप की पावर देखा। बूम बुला दो, अब हमें इनके हेल्थ के जो है गार्ड को मारेंगे। अरे प्योरीफाई कर ले रहा हूँ वापस मारो, कहीं कभी भी वो बच्चा हमारा रैबिट जिंदा है, अभी भी स्लीप के पावर रखता है। और इस बार मैं स्लीप पता है किसको दूंगा, काले के रहा बंदो खिला दिया है, तो उसके बंदे को खिला दो, पूरी बार दे सकते हैं। चलो अब तो हो गया,
Overdrive. Boom. इनकी लूडी मालूम ने पिछली बार एक ब्रांड बना दी थी यार, इसलिए मार गए थे। बट स्टिल फक वी कम बैक। तो यहाँ पे मेरे को पता नहीं होगी चक्कर क्या। दिस इज द एंड बैड इन द वोल्केनो प्राइमल फ्लेम। वाओ दैट्स ट्रू, देयर इज नथिंग लाइक दिस। दैट फायर डज सीम लाइक द बेस्ट वे टू डील विद देम। आई वंडर इफ फादर नो द एंड ऑफ थिंग विच स्टूड द प्राइमल फ्लेम आफ्टर ऑल परहैप्स द थिंग इज गॉन द नेक्स्ट मिलियन सो परहैप्स हाउ स्ट्रेंज गेट आउट द स्पीकर ऑफ फ्लेम हाउ वैसे आप कभी भी अगर दो बंदों को लड़ते हुए देखोगे ना, और अगर आपको बैट लगानी है तो उस बंदे को लगाना जिसके पास दिमाग ज़्यादा है, ठीक है। वो क्या है, किसी की मसल पावर या क्या कहते हैं उसके अंदर कोई स्पेशल एबिलिटी हुई या नहीं हुई या कुछ भी हुआ, सुपरमैन हुआ वो, ठीक है। जो सुपरमैन ही कहते थे, मैं डीसी का जो सुपरमैन की बात नहीं कर रहा, नॉर्मल सुपरमैन का मान लो, नॉर्मल इंसान है कोई एक तरीके से, और उसके पास कुछ पावर है। एक वो है जिसके पास जो मसल पावर है, ठीक है, जो घूसे में उड़ा सकते हैं, और एक बंदा जिसके पास दिमाग की पावर है, जो दिमाग से खेल के आना है। तो बताओ कौन जीता है, कॉमेंट डाउन बिलो। आंसर वैसे तो सबको बताइए, जो समझदार होता है वही हमेशा खेल जीतता है। कहाँ तक मसल पावर जीतती है, एंड में तो दिमाग के सामने होगी घुटने तेज की दूर। Not really, who lived a village over, but we never met before the pandemic. We traveled together, it was hard, really hard, but it was wonderful, I see you never again. So let me say that it can vanish now, compared with the time you have. What is the hard part of it? Yeah, it's nothing, let's go. हंड्रेड की सिपाही कुछ नहीं मारे। और गाइस मैं अभी जो है थॉर रैग्नारोक देख रहा था, मुझे बता पुरानी पिक्चर बट बता गाइस वो पिक्चर मैंने देखी नहीं थी। जिसके अंदर सबको पोजन लग जाती है, काम हो जाता है, जितने भी ग्रहण वाले होते सबका कट जाते।
अंटिल कि उनकी टीम में कोई प्यूरीफायर है उस टाइम प्योरीफायर जो प्योरीफाई कर देगी पोइजन सी बर्निंग स्टॉक और क्या होता है आई सी का सब याद रहते पीछे वाले को उड़ा देता है आगे वाला मरता नहीं है उनका मिडिल मैन पीछे वाले एक कम है उन्होंने दिमाग से मिल रहा है I'm doing the same thing as well. Bye-bye, see you tomorrow. Or see you tomorrow. Pretty good, pretty easy dub. Oh yeah, I got it. So guys, I hope you enjoyed the video. I'm going to meet you in the next video of Have a pig, so get back to the discussion and peace out.